خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الهوال مقتحم عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان لآل رسول الله صلى الله عليه وسلم وحش إذا خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم اشتد والعيب وأقبل وأدبر فإذا حس برسول الله صلى الله عليه وسلم فدخل ربض فلم يترتم كراهية أن يرضيه حضرت الصديقة رضي الله تعالى كراهية أن يوزيه حضرت الصديقة رضي الله تعالى عنها راوية هي یہ روایت کرتی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں میں ایک جنگلی جانور تھا لعلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحشن اور یہ جانور جو ہے محدثین کی تشریح کے مطابق کوئی جنگلی ہرن تھا جس کو پالا تھا کہتے ہیں کہ اذا خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لے جاتے تو یہ خوب مستی کرتا گھر میں اشتد ولعیبہ واقبل وادبر ادھر ادھر دوڑتا کھیلتا آگے آتا پیچھے آتا یعنی جیسے جانوروں کی ایک عادت ہے کہ گھر میں جو ہے خوب قدم کدی کرتا ہے یہ فإذا أحس برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف لانے کی آہٹ کو آواز کو سنتا تو کہتے ہیں قد دخل کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف لیا وہی پسند آتا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قد دخل تو فوراً کہتے ہیں کہ ایک گوشے میں دب کر وہ بیٹھ جاتا اور ذرا بھی آواز نہیں نکالتا کراہیت ان یوزیہو صدیقہ فرماتی ہے اس خیال سے کہ شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی تکلیف نہ پہنچے یعنی یہ اتنی ہی روایت ہے مسند احمد کی روایت ہے جو یہاں نقل کی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا کو پہچاننا وحشی جانور کے اندر بھی تھا اور وہ بھی جو ہے اس بات کا خیال کرتا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو میری وجہ سے کوئی تکلیف نہ ہو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف لائے بس ایک طرف کو چپکے سے بیٹھ گیا جب تک آپ ہے تب تک اٹھا نہیں ادھر ادھر دوڑتا نہیں کچھ نہیں یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ڈر کے مارے نہیں لیکن صدیقہ فرماتی ہے کہ کراہیت ان یوزیہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی تکلیف نہ پہنچے تو گھر والے جو ہیں صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ ہاں خوب جانتی ہے وہ جو بیان کرتی ہے وہی خوب جانتی ہے کہ یہ ایسا کیوں کرتا ہے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو پھر سکون کے ساتھ بیٹھ جاتا آپ کو دیکھا کرتا کوئی آپ کی زیارت کرتا جانوروں کے اندر بھی اللہ جل شانہ ایسے تو بہت سارے واقعات حدیث میں آتے ہیں اونٹوں کے بھی آتے ہیں اونٹ آپ کے سامنے جھک گئے اونٹ نے آپ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گود میں سر بھی رکھ دیا شکایت بھی کی تو یہ روایت جو ہے اتنی چھوٹی سی ہے لیکن ہم لوگوں کو ایک بہت بڑی عبرت اور نصیحت سکھاتی ہے کہ جب یہ جانور کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وحشی جانور کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب کا اتنا خیال تھا کہ کوئی تکلیف نہ پہنچے تو پھر ہم تو انسان اور انسان کے ساتھ ساتھ اللہ جل شانہ نے ایمان عطا فرمایا مسلمان جس کا نام بن گیا تو ہمیں بھی ہر وقت خیال رکھنا چاہیے کہ ہماری اعمال سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی تکلیف نہ پہنچے یہ زیارت کو جب جاتے ہیں مدینہ منورہ تو بہت سے لوگوں کو دیکھا کہ روضہ اقدس کے وہ بھی دھکم دھکی اور شور اور جی اور وہ بہت کرتے ہیں مسجد نبوی علیہ الصلوۃ والسلام پوری کے پوری یعنی یوں تو سب جگہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب ہے لیکن یہ تو بہت ہی بڑا ادب ہے کہ جب مسجد میں داخل ہو گئے تو بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی سیدنا رسول اللہ یہ دعا جو ہر مسجد میں پڑھنی ہے پڑھ کر اس کے بعد آدمی باہر سے چوکس ہو جائے کہ اندر جانے کے بعد کوئی لغو لعب
कोई भी ऐसी बात न करे जिससे जो है जो अल्लाह जल्ल शानहू को नाराज़ करने वाली हो, और जो अल्लाह जल्ल शानहू को नाराज़ करने वाली हो यकीनन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाराज़ करें। वहाँ बैठ कर बातों में मशगूल न हो, क्योंकि जब बैठ कर हल्का लगाते हैं बात करते हैं तो फिर हो ही जाता है, कुछ न कुछ बात शुरू हो जाती है, दरमियान के अंदर गिबत भी हो जाती है, कुछ पता नहीं चलता है इंसान को गैर मौसूस तरीके से। तो इसलिए हमारी खुशनसीबी इसके अंदर है कि हम वहाँ अपने साथियों के साथ जाए अगर है, ना हो तो बहुत अच्छी बात है साथी कोई, और अगर कोई साथी एक दो है तो उनको चौकन ना कर दे कि वहाँ जाने के बाद कोई बात ना करे। वक्त है, सीधा कुरान शरीफ ले लो, पढ़ने बैठ जाओ, या तस्बीह हाथ में ले लो, जिक्रुल्लाह में लग जाओ, अल्लाह जल्ल शानहू के जिक्र में लग जाओ, दाखिल होने से लेकर निकलते वक्त तक कोई भी नहीं। वहाँ पहले भी कह चुका हूँ कि ये बहुत सालों से, अल्लाह ही जानता है कितने साल से इमारत यानी इस मस्जिद की दीवार के ऊपर ये लिखा हुआ है, माजा शरीफ के ऊपर कुरान हकीम की आयत है, अगर आप पढ़ते हैं तो, या अय्युहल्लज़ीन आमनु ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक सौति नबी वला तजहरू लहू बिलकौल कजहर बादिकुम लिबादिन अन तहबता अमालुकुम वअंतुम ला तशऊरून। मुफस्सिरीन ने फरमाया है कि पूरे कुरान पाक में सबसे बड़ी वईद यही नज़र आती है, तफसीरों में लिखा है सबसे बड़ी वईद। क्यों सबसे बड़ी? कि अल्लाह जल्ल शान हुक्म देता है कि ईमान वालों तुम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ पर अपनी आवाज़ को बुलंद न करो, गीबत वगैरह तो कुछ नहीं कहा, खाली आवाज़ ज़ोर से बोलना ये बिल्कुल न हो। तुम्हारा साथी गुम जाए इंशाल्लाह आ जाएगा बाद में, उसको तलाश करने के अंदर इधर उधर दौड़ना भागना, वहाँ तो जाए तो ऐसा हो जाए कि आदमी बेहोश हो जाए, मदहोश हो जाए ख़याल नबी अलैहिस्सलाम के अंदर। ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ सौति नबी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ के ऊपर वहाँ सुन रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वला तजहरू लहू बिलकौल कजहर बादिकुम लिबाद, तुम जैसे आपस में एक दूसरे के साथ ज़ोर से बात किया करते हो ऐसी बात भी वहाँ न करे, चाहे दिन की बात हो, कोई ज़रूरत नहीं। अगर बहुत कोई शिद्दत ज़रूरत हो गई तो चुपके से बता दे किसी को, यानी कोई ऐसी बड़ी बात हो गई, मसलन कोई सिजदा कर रहा है नऊज़ बिल्ला या कुछ ऐसा कर रहा है, तो आहिस्ता से उसको रोक देवे। और मैंने कहा कि हुसैन ने कहा कि ये आयत सबसे ज़्यादा वईद वाली क्यों नज़र आती है, कि जो इसके खिलाफ करेगा अंतह बता अमालुकुम सारे अमाल ख़त्म हो जाएंगे, इसलिए हुसैन ने कहा सारे अमाल। और फिर आगे क्या फरमाया, अंतह बता अमालुकुम वअंतुम ला तशऊरून, तुम्हारा घर भी जल गया और तुम्हें खबर भी नहीं हुई, अंतह बता वअंतुम ला तशऊरून, तुमको खबर भी नहीं हो रही है और सारे अमाल तुम्हारे क्या हो गए, ख़त्म हो गए, अंतह बता अमालुकुम। इसलिए मुफस्सिर ने कहा कि बहुत डरने की बात है ये आयत बहुत। तो ये वहाँ और यहाँ भी हर जगह के ऊपर आदाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़रूरी है। हक़ तआला जल्ल शानहू मुझे आपको अता फरमाए, और इसमें हमारी आफियत यही है कि हम कोशिश करें कि तरीक़े रसूल अपने अंदर अपनाएं। इंशाअल्लाह तरीक़े रसूल में एक ये भी है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमा वक्त अल्लाह ताला के ज़िक्र में रहते थे, मस्जिदों में आ जाए, अल्लाह जल्ल शानहू का ज़िक्र करते रहे, खामोश बैठे रहे, है ना, और कोई अपने आमाल से जवारे से चलते उठते बैठते भी ख्याल रखे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ न पहुँचे, इसका ख्याल रखे। और सुन्नतों में जितने ज़्यादा आगे होंगे इतने। हज़रत शेख़ उस्लाम मौलाना मदनी रहमतुल्लाह बरकतहू बहुत बड़े बुज़ुर्ग गुजरे हैं, आप लोग पहचानते हैं, अभी तो कई मरतबा उलमाए किराम से उसका जिक्र भी सुनते रहते हैं आप, या हमारे उस्तादुल असातिज़ा होते हैं, तो वो जो है उनकी बहुत सारी किताबें हैं, नक्श हयात भी है, और उसके अलावा मकतूबात उनकी किताब बड़ी मशहूर है। मकतूबात का माना क्या है, ये बुज़ुर्गान दीन के ऊपर अपनी इस्लाह के लिए जो मुरीदीन लोग खतूत लिखते हैं इसमें अपनी इस्लाह, तो वो जवाब देते हैं, तो वो सारे सवाल और जवाब जो होते हैं बाद में चलकर उसको महफूज कर लिया जाता है और वो क्या हो जाती है, किताबी शक्ल बन जाती है। तो मकतूबात शेख़ुल इस्लाम एक से ज़्यादा जिल्दों में है, मशहूर है, बहुत अजीब अजीब बातें उसमें मिलती हैं, जो उन्होंने अपने मुरीदीन में कोई सवाल किया उस सवाल के जवाब के ज़िमन के अंदर कुछ और बातें भी ज़्यादा जो मुनासिब थी और मौके की थी उसको उन्होंने लिख दिया। तो मकतूबात शेख़ुल इस्लाम के अंदर जो है दूसरी जिल्द में एक जगह के ऊपर एक ख़त है, उस ख़त में कुछ जिक्र हुआ है, तो उसमें उस जिक्र करते करते हज़रत ने हज़रत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के वाक़े को अपने मुरीदीन को बताया सुन्नत के अहतमाम के लिए। हज़रत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह मशहूर औलिया-ए-किराम में से हैं, मुत्तबई सुन्नत
बहुत आला दर्जे के। लेकिन एक बात ये हो गई थी कि उन्होंने पता नहीं किस ख्याल से शादी नहीं की, बिला शादी के रहे। यहाँ से ये भी मालूम हो जाता है कि अगर कोई आदमी अगर शादी न करे तो ये सुन्नत के ख़िलाफ़ हो जाता है, इल्ला ये कि किसी को कोई उज़र हो, तो बात और है। लेकिन अगर उज़र नहीं है, ताकत हिम्मत नान नफका वगैरह है, तो इस शादी को ज़रूर करना चाहिए। हम बिस्तरी जो है औरत से, ये एक हैवानी फ़ैल मालूम होता है। आपने देखा ना हैवानी फ़ैल कि इस वक्त आदमी किस हाल में हो जाता है। लेकिन ये एक हैवानी हम बिस्तरी करता है और एक क्या करता है, सुन्नत के तरीक़ों को फरमाया, जब सुन्नत के तरीके के ऊपर जब बिस्तरी करता है तो ये रूहानी अमल बन जाता है। क्या हो जाता है, इसकी बहुत सारी दलील है, लेकिन दुनिया के अंदर चौकस देखना हो तो देखो, जब आदमी कोई गलत काम में मशगूल हो जाएगा हरामकारी के अंदर, तो उसके बाद जो है वो दोनों नाराज़ होंगे। चाहे एक मुद्दत तक काम चलाते रहे, लेकिन वो दिल के ऊपर एक क्या हो जाती है, एक जुल्मत छा जाती है। लेकिन जब निकाह के ज़रिए से हम बिस्तरी करता है, तो हम बिस्तरी करने के बाद मर्द औरत एक दूसरे से नफरत नहीं होती है, बल्कि मोहब्बत बढ़ती है। क्या होती है, इसलिए तो मन गसल यौमुल जुमा हदीस पाक में, कि जो जुमा के दिन यानी जुमेरात का दिन गुजर कर गुसल करे, तो उसके लिए जो है बशारत आई है। तो ये क्यों कि सुबह जुमा है, अल्लाह जल्ले शानु की इबादत करना है, तो उसके अंदर इस हम बिस्तरी में से क्या हो जाएगा, मज़ा आ जाएगा इबादत के अंदर। उम्रे का हराम बांधे उससे पहले भी ये चीज़ सुन्नत करार दी गई है ना हम बिस्तरी, क्यों, उम्रा बहुत बड़ा काम है, इसमें लज्जत आएगी इस इबादत के अंदर। तो मैंने कहा एक तो हैवानियत के तरीके से है, लेकिन आदमी कैसा हो जाता है, लेकिन इसमें इसी सोहबत के अंदर आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक सारे अंबिया सिवाय ईसा अलैहिस्सलाम की, वो भी बाद में फिर इस अमल को करेंगे, सब शामिल है। फिर सहाबा, फिर औलिया कराम, बड़े बड़े औलिया कराम जिनका नाम आप सुनते, शेख अब्दुल कादिर जिलानी, बायज़ीद बुस्तामी और फलां और फलां और फलां और फलां, शेख सादी, और कितने बड़े बुजुर्गान दीन हैं जिनको देख कर ईमान ताज़ा होता है, लेकिन वो इस काम में मशगूल है सब। क्योंकि वहाँ क्या हो जाती है, ये चीज़ रूहानियत बन जाती है, और उधर क्या हो जाती है, चीज़ हैवानियत बन जाती है। तो बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने एक जो है बहुत मुतब सुन्नत ज़माने के मशहूर बुजुर्ग, करामात भी बहुत, खादिम भी बहुत, मुरीदीन भी बहुत, लेकिन शादी नहीं की थी। अब किस ख्याल से, वो मैंने कहीं पढ़ा नहीं, लेकिन अंदाज़ा ऐसा होता है कि शायद मैं ज़्यादा इबादत में लग जाऊँ, क्योंकि वो अल्लाह वाले थे ना। तो एक दिन जब वो सो गए तो ख्वाब देखा उन्होंने, तो शेखुल इस्लाम मौलाना मदनी रहमतुल्लाह मुल्कदहू ने अपने मकतूबात की दूसरी नंबर के वॉल्यूम में लिखा एक ख़त में अपने एक मरीज को कि मेरे प्यारे दोस्त, बायज़ीद बुस्तामी जब सो गए तो उन्होंने ख्वाब देखा, और जब ख्वाब देखा तो गया कि ख्वाब के अंदर एक बहुत बड़ा महल आलीशान देख रहे हैं, आखिरत में पहुँच गए, उसमें लोग आते हैं जाते हैं, बुजुर्गान दीन आते हैं जाते हैं, साहबा भी आते जाते हैं। तो ये भी उन्होंने कहा कि जाना चाहिए, किसी से पूछा आते जाते हैं, कहा ये महल है, इसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमाए, और ये लोग जो जाते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात के लिए आते हैं जाते हैं, साहबा है अवलिया है। तो उन्होंने कहा मुझे भी जाना चाहिए, तैयारी की उन्होंने, लेकिन जैसे ही गए दरबार की वो लोग स्टॉप, नो एडमिशन, इजाज़त नहीं आपको, रोक लिया हम, तो हट गए। आपको बहुत विचार में पड़ गए कि या अल्लाह, आपने मुझे सारी नेमतें अता फरमाई हैं, मुतब सुन्नत हूँ, सुबह से इकले शाम तक ज़बान पर जिक्र है, और कमालात भी अल्लाह जल्ले शानू अता फरमाए थे, हदीस फ़िक़ा दीन सब कुछ, ये क्यों हो रहा है। ऐसा ही वो सोच रहे थे कि ऊपर से जो है दरवाजे के पास से या विंडो के पास से सरकारी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाहर जागा और कहा, बायज़ीद हमारे यहाँ वही आ सकता है कि जो पूरा का पूरा मुतबे सुन्नत हो, तुमने शादी नहीं की है, मेरी एक सुन्नत को छोड़ा है। जैसे ही उनकी आँख खुल गई, उन्होंने फ़ौरन निकाह पढ़ लिया, बड़ी उम्र के अंदर, ज़्यादा उम्र हो गई थी। और ये अवलिया-ए-किराम के साथ ऐसे वाक़ियात होते हैं, अब हम लोग तो ऐसे हैं कि है ना,
उनके पाँव की मिट्टी के नीचे भी थोड़ा सा मिल जाए तो ठीक है, बड़ों के साथ बड़ा मामला होता है। अल्लाह चाहते थे कि इनकी ये सुन्नत न छूटे, इसलिए ख्वाब के अंदर इसको क्या बताया, सबब बताया। उन्होंने फौरन शादी कर ली, सुबह उठते ही पहले काम ये किया, मुरीदीन को कहा मेरी बड़ी उम्र हो गई है, बस मुझे शादी करना है कहीं से, तो औरतें तैयार थी शादी करने के लिए, शादी हो गई अल्लाह के वली की। तो शेख लिखते उसके बाद शेख इस्लाम मदनी वल्लाह मरकदहू कि इस राह के अंदर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत करने के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा सुन्नतों का क्या करना चाहिए, एहतमाम करना चाहिए। अब आप लोग समझदार हैं माशाल्लाह, देखो अगर सुन्नतों से दूर रहे तो फिर इसका, और खुसन वो सुन्नतें कि जिनको सुन्नत मौकदा कहा जाता है, ये तो अब इसका तर्क करना कभी कभी क्या होता है, वबाल लाता है, और इसका अदा करना, और फिर सुन्नतों मौकदा को अदा करने के साथ साथ सुन्नत गैर मौकदा तरीक़े रसूल लक़त का नकुम फिर रसूल उसतुल हसना, तरीक़े रसूल को अपनाना, आप ऐसा खाते थे, ऐसा पीते थे, इस तरीके से करते थे, इस तरीके से करते थे, बैतुलखला में जाने का ये तरीका था, सोने का ये तरीका था, जितना भी ज़्यादा हो सके। इसके अंदर आपको कोई मेहनत नहीं करना पड़ेगी, काम तो वही है, आप अगर ऐसे ही सो गए तो भी सोना है, और अगर भड़के सो गए तो सोना है, सुन रहे, आपने इधर मुँह किया किबली की तरफ तो भी सोना है, इधर मुँह किया अभी इतना मुँह फिरा, इसमें क्या हो गया, सुन्नत तरीका है ना। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर सोएंगे तो यकीनन इंशाल्लाह कुछ न कुछ यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद फरमाया है जिसका खुलासा ये है कि मेरे तक वो पहुँच सकता है जो मेरी सुन्नतों को बहुत ज़्यादा, मेरी सुन्नतों का मेरा इत्तेबा ज़्यादा करने वाला हो, यानी मेरी सुन्नतों पर बहुत ज़्यादा चलने वाला हो। तो अल्लाह जल्ले शानहू, देखो एक वैसी जानवर ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या अदब करता है, तो हम भी क्या करें, अदब करें। अच्छा अल्लाह जल्ले शानहू अता फरमाए, अभी टाइम बढ़ रहा है लेकिन अभी थोड़ी देर और ठहरना पड़ेगा आपको, ये मजलिस रात की मजलिस में तब्दील हो जाएगी इंशाल्लाह, फजर बाद जरा थोड़ा आपको, फिर भी आप माशाल्लाह मेरे अंदाज़ से ज़्यादा यहाँ हाजिर है। मैंने दोस्तों को कहा था, मैंने कहा भाई ये फजर के बाद शुरू करूँ, तो मैंने पूछा 8-10 आदमी कुछ बैठ जाएंगे हैं अंदाज़ा, क्योंकि फजर के बाद बेचारे मैं कुछ कह भी नहीं सकता क्योंकि आप लोग मगरिब से लेकर चलते फिरते भी खाना, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये सारा मजमा है। तो लेकिन अभी और थोड़े दिन चलाओ, क्योंकि ईशा के बाद का वक्त जो है 15 मिनट अजान का तो बढ़ा, लेकिन 15 मिनट काफ़ी नहीं है ईशा के बाद, यानी ईशा के बाद फिर वही मामूल शुरू होगा किस तरीके से जैसा कि हम करते हैं दुलूसी वगैरह के साथ, तो उसमें तकरीबन थोड़ा 20-25 मिनट तो लगी जाती है, तो इसलिए अभी इंशाल्लाह ये सुबह शादी का टाइम भी बढ़ रहा है 2-3 दिन के बाद, तो ये इधर 15 मिनट और उधर को 20-25 मिनट बढ़ जाए, तो इंशाअल्लाह ताला फिर आपको बता दिया जाएगा, सुबह की मजलिस के अंदर ऐलान कर दिया जाएगा कि अब से रात को होगा, लेकिन अभी तो इसी पर चलेंगे हम। अल्लाह जल्ले शान कबूल फरमाए, और ये अल्लाह पाक का बड़ा शुक्र है, तुम बैठे नहीं, तुम कहाँ बैठे, मैं भी बैठा नहीं, जिसको अल्लाह बिठाता है वही बैठता है, ये कदम उठते नहीं हैं लेकिन उठाए जाते हैं, कदम उठते नहीं हैं, अल्लाह ने चाहा इस तरीके से, वरना पहले ही दिन मेरा ख्याल था कि कहाँ इतनी देर तक, मैं भी थका मांडा इस उम्र के अंदर, अभी है ना लोग भी समझेंगे कि बेचारा मजबूर है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब बैठ गया तो फिर, और तुम्हारी भी फिक्र थी कि फिर तुम शौक जौक से, तुम माशाल्लाह शौक जौक से बैठे हैं, अल्लाह जल्ले शानहू कबूल फरमाएंगे इंशाल्लाह, थोड़े दिन की बात है इंशाल्लाह, यूँ तो दुनिया भी थोड़े ही दिन की बात है, क्या बात, दुनिया थोड़े ही दिन की बात है, ये इसमें ये थोड़े दिन जो है इस मेहनत के साथ अल्लाह जो, ये कबूलियत की निशानी है मेरे भाइयों, गुरूर नहीं करना, फ़ख्र नहीं करना, तकब्बुर नहीं करना, बल्कि मांगना, क्योंकि एक होता है गुरूर और एक होता है फरहत, एक होता है फरहत, एक तो गुरूर तो बहुत बुरी चीज़ है, लेकिन हदीस पाक में दुआओं में आता है या अल्लाह, अल्लाहुम इजअलनी मिनल्लज़ीन इज़ा अहसनु इस्तबशरू, या अल्लाह मुझे उन लोगों में से बना कि जब मैं कोई नेक काम करूं तो मेरा दिल खुश हो, इसका नाम फरहत है, दुआ है हुज़ूर, अल्लाहुम इजअलनी मिनल्लज़ीन इज़ा अहसनु, जब कोई हम नेक काम करें तो हमारा दिल क्या हो, खुश हो, रोज़ा पूरा किया दिल खुश हो कि अल्लाह पाक ने रोज़ा रखा, कुरान पाक पढ़ा दिल खुश हो, इसका नाम गुरूर नहीं है। वही दा सब वो इस्तग़फिरू, और जब कोई बुरा काम करे तो हम फौरन इस्तिग़फ़ार करें, दिल नाराज़ हो, तो नेक जैसे बुरा काम करके दिल का नाराज़ होना ये भी सवाब है कि फौरन तौबा करेगा, इसी तरीके से कोई नेक काम करके दिल के अंदर खुशी होना ये भी सवाब है।
तो ये कबूलियत की निशानी होती है कि अल्लाह जल्ल शानहु बैठने को और ये और वो अता फरमाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व नबीना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना व नबीना मौलाना मुहम्मदिन व आलि सल्लम। اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار। या इलाह आलमीन, या अल्लाह आपने बेशुमार नेमतें अता फरमाई, या अल्लाह आपकी किन किन नेमतों का या अल्लाह हम जिक्र करें मौलाए करीम, सिवाय इसके कि या अल्लाह यूँ ही कह दें मौलाए करीम कि जो आपने फरमाया कि वही तुअद्दू नेमतुल्लाह इला तुहसूहा, अल्लाह की तआला की नेमतों को कितने भी तुम गिनना चाहो गिन नहीं सकते उसके हाथ में। या अल्लाह सुबह से लेकर शाम तक, शाम से लेकर सुबह तक बेशुमार नेमतें आपने अता फरमाई मौलाए करीम, और अता फरमा रहे हैं दुनिया की नेमतों के साथ साथ। या अल्लाह ये दीन की नेमतें, या अल्लाह जो दुनिया की हज़ारों हज़ारों नेमत के बोले एक एक नेमत भारी है मौलाए करीम, रोज़ा रखवाया, तिलावत कुरान, तरावी मौलाए करीम, और इतने इतने छोटे से वक्त के अंदर मौलाए करीम आपने हमसे सब कुछ काम लिया मौलाए करीम, ये आपका बड़ा फ़ज़्ल करम है। हमारी दुआओं कबूल फरमा, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल फरमा, अल्लाह हमारा खात्मा बिलखैर फरमाना, या करीम हमारा खात्मा बिलखैर फरमाना, या अल्लाह जिसकी फ़िक्र हमें हमेशा लगी रहती है, या अल्लाह खात्मा बिलखैर फरमाना, ईमान पर मौत अता फरमाना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह ये हमारा आखिरी कलमा हो मौलाए करीम, और इसी के साथ साथ मौलाए करीम मौत से कबल जो सकरात का वक्त है उसको में भी हमारे लिए आसान फरमा देना, उसमें या अल्लाह सब्र की तौफीक अता फरमाना। सकरात तो होती हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी हुई मौलाए करीम, यह आपकी हिकमत है मौलाए करीम, सब्र अता फरमाना, और उस तकलीफ़ में भी मौलाए करीम आप ही की याद हमारी ज़बानों के ऊपर हो मौलाए करीम, और दुनिया आखिरत के सारे काम बना दें। सब लोगों को कबूल फरमा, सब बैठने वालों को कबूल फरमा, सब मौलाए करीम जो कर्ज़ बंद है उनके कर्ज़ों को दूर फरमा, हमारी औलादों को नेक बना, औलादों के मसाइल को आसान फरमा, या अरहमुर रहीमीन हमारे कारोबार में बरकत फरमा, या अरहमुर रहीमीन और भी किसी किस्म की उलझन में हो मौलाए करीम आप उन उलझनों को दूर फरमा दीजिए। रमज़ान मुबारक में दुआ कबूल फरमाते हैं, और ख़ुसूसन या अल्लाह फजर की नमाज़ के बाद तो तेरी रहमत या अल्लाह मुस्तदार बरसती है मौलाए करीम, या अरहमुर रहीमीन इस रहमत मसलेदार रहमत के दरमियान में या अल्लाह हमारी दुआओं को भी कबूल फरमा, या अल्लाह उम्मत मुस्लिमा को हर जगह के ऊपर आसानी अता फरमा। अल्लाहुम्मा इस्लिह उम्मत सय्यिदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा इरहम उम्मत सय्यिदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा इजबर उम्मत सय्यिदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा फरीज अन उम्मत सय्यिदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़िल्म में हमारी दुआओं को कबूल फरमा, सारे मसाइल को आसान फरमा दे। सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही सय्यिदना मौलाना मुहम्मद।